Good morning, my dear students. How are you? I hope you all are fine. Okay, today we are going to do the page number 72. I hope कि आपके बुक में भी पेज नंबर 72 हो. कुछ बच्चों की जो बुक्स हैं उनमें ये पेज आगे पीछे हो सकता है, तो प्लीज़ चेक वेदर इट इज़ ऑन करेक्ट पेज और नॉट. ओके, बिफोर डूइंग दिस एक्सरसाइज. प्र वर्ड, प्र, ठीक है, हम प्र वर्ड्स करेंगे. जैसे हिंदी में जो हम प्र लिखते हैं हम इस तरीके से लिखते हैं. इंग्लिश में पी आर हम वर्ड के तौर पे हम इसे लिखते हैं. ठीक है, तो आज वो हम चेक करेंगे. गीता एंड श्लोका हैव प्रीटी ड्रेसेस. इन दोनों के पास बहुत प्रीटी ड्रेसेस हैं. प्रीटी यानी बहुत प्यारी सी ड्रेसेस हैं. नोट दैट द वर्ड प्रीटी हैज़ प्र. अब आपने देखो प्रीटी जो है उसमें पी आर यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन है. देखो आगे के 2 लेटर जो हैं वो उसमें ये चीज़ दिखाई गई है. ठीक है, साउंड इन, इसमें पी आर साउंड है. ठीक है, लेट्स नो सम मोर वर्ड्स दैट हैव प्र साउंड इन दैम. अब हम कुछ और वर्ड्स चेक करेंगे जिसमें प्र साउंड वर्ड्स होंगे जो कि हमारे लिए हमारी जो नॉलेज है उसको इंक्रीज करेंगे. ओके, look at the pictures and match them with their name. Now we have to just check the names over here and we have to just match the names with their images or the pictures. Okay, pray, it is first word is pray. P R pra a y a, pray. Who is doing pray in this picture? Yes, correct, this boy is doing the pray. Okay, now prawn, prawn. Okay, where is prawn? It is a non-veg dish. Basically this dish is made with prawn. It is animal prawn. ओके, एनिमल को हम प्रॉन कहते हैं जो कि एक डिशेस में बनाया जाता है. साउथ में जैसे कोस्टल एरियाज होते हैं वहाँ पे ये बेसिकली कुक होता है. ठीक है, प्रेजेंट, प्रेजेंट, प्रेजेंट. आप बताइए इसमें कहाँ पे है प्रेजेंट? प्रेजेंट आपका ये है. ठीक है, गिफ्ट, जैसे हम गिफ्ट भी कहते हैं. प्रिंसेस, वेयर इज प्रिंसेस? प्र इन सिस. ठीक है, प्रिंसेस, शी इज प्रिंसेस. प्रीस्ट, प्रीस्ट कौन होता है? जैसे कि चर्च होता है, चर्च के अंदर जो एक तरह से हम पंडित बोल सकते हैं उसको प्रीस्ट कहते हैं क्रिश्चियंस में. जैसे गुरुद्वारे में कौन होते हैं? ज्ञानी जी होते हैं. और हमारा जो मॉस्क होता है वहाँ पे हमारे जो क्या कहते हैं, सॉरी स्किप हो गया माइंड से. उसके बाद हमारे जो मंदिर होते हैं, मंदिरों में हमारे पंडित जी होते हैं. वैसे ही क्रिश्चियंस में प्रीस्ट होते हैं, उनको हम ये हैं. ठीक है, देखो इन्होंने क्रॉस लगाया हुआ है, इनके हाथ में बुक है, बाइबल है, जिससे कि ये पढ़ते हैं. एप्रन, एप्रन में देखो फर्स्ट वर्ड नहीं है, सेकंड जो और थर्ड वर्ड प्र वर्ड है. एप्रन जो हम खाना बनाते वक्त आपकी मम्मी यूज़ करती होंगी, दैट इज़ कॉल्ड एप्रन. ओके, नाउ this is on page number 73. Okay, Ravi and Aruna. It is a story. Story is about the Ravi and Aruna. So let's start reading and find out whether the story is about what the things and what are the things included in the stories. Okay, you have listened to the poem अबाउट अ काइट. आपने एक जो पोएम है वो ऑलरेडी आपने लिसन की होगी काइट के बारे में. नाउ लेट्स रीड द स्टोरी रवि एंड अरुणा. अब हम जो स्टोरी पढ़ेंगे वो अरुणा और रवि के बारे में है. ओके, रवि एंड अरुणा वर ब्रदर एंड सिस्टर. बोथ आर ब्रदर एंड सिस्टर. वो एक ब्रदर एंड सिस्टर्स हैं. ठीक है, दे लव्ड. अब देखो ये जो सारी जो आपकी स्टोरी है ये पास्ट टेंस में है. देखो लव्ड, ठीक है, ये आप आगे सेकंड क्लास में पढ़ेंगे. वॉज और एंड वर्ब भी जो है हम पास्ट टेंस में यूज़ करते हैं. ठीक है, लव्ड यानी वो एक दूसरे से प्यार, प्लेइंग विथ ईच अदर, वो एक दूसरे के साथ खेलना बहुत पसंद करते थे. ठीक है, वन जस्ट अ मिनट, थोड़ा सा मैं इरेज कर लेती हूँ. ऑन वन विंडी डे. विंडी मीन्स जब हवा चलती है उस डे को हम विंडी डे कहते हैं. रवि थॉट ऑफ फ्लाइंग अ काइट. ठीक है,
रवि ने सोचा क्यों ना मैं, विंडी डेज में क्या होता है कि काइट फ्लाई करना बहुत इजी होता है। क्यों? क्योंकि हवा के सहारे आप जो काइट है उसको ऊंचाई तक ले जा सकते हैं। तो रवि थॉट दैट, कि उसने सोचा कि क्यों ना हम काइट उड़ाएं, ठीक है, फ्लाइंग अ काइट। ही आस्क्ड हिज सिस्टर अरुणा, उसने अपनी सिस्टर को अरुणा को पूछा था, टू हेल्प हिम बाय होल्डिंग द रील। रील, दिस इज़ अ रील, ठीक है। तो उसने कहा कि इस रील को होल्ड करने के लिए ही आस्क्ड टू अरुणा। दे वेंट टू द प्लेग्राउंड, अब वो कहाँ पे गए थे? प्लेग्राउंड में गए थे। एंड रवि स्टार्टेड फ्लाइंग द काइट, एंड रवि स्टार्टेड फ्लाइंग द काइट, की उसने स्टार्ट किया फ्लाइंग करना काइट को। अरुणा kept helping him by spinning, just a minute, by him spinning the reel, ठीक है। स्पिनिंग यानी कि वो उसने रील को एक तरह से छोड़ना शुरू किया, कभी उसको रोल करना शुरू किया, दैट इज़ कॉल्ड स्पिनिंग। देखिए यहाँ पे दोनों तरफ इस टाइप की होती है, यहाँ बीच में पूरा जो है धागा ऐसे लिपटा होता है इसमें ऐसे, और यहाँ पे हैंडल होता है दोनों तरफ, जिससे कि इजीली होल्ड किया जा सके। ओके, help him by spinning the reel so that he had enough strings to make the kite fly high। तो ताकि उसके पास जो स्ट्रिंग्स हो, स्ट्रिंग्स आप सबको पता है धागा जो होता है, ताकि उसके पास इनफ स्ट्रिंग हो कि वो उसे काइट को ऊंचाई तक उड़ा पाए, ठीक है। देयर काइट वॉज फ्लाइंग हाई एंड दे वर enjoying themselves, ठीक है। और जो काइट थी वो काफ़ी ऊंचाई तक जा रही थी और बोथ आर एंजॉइंग, वो दोनों बहुत एंजॉय कर रहे थे काइट को उड़ाते हुए, ठीक है। देन अरुणा लुक्ड अराउंड एंड सॉ अ काउ वॉज गेजिंग ऑन द ग्रास एंड वॉकिंग टूवर्ड्स देम। करुणा ने क्या देखा कि जो एक काउ है वो गेजिंग कर रही है, यानी कि एक तरह से चर रही है ऑन द ग्रास, ठीक है, एंड वॉकिंग टूवर्ड्स हिम, और वो उनकी तरफ आ रही है। टूवर्ड्स यानी तरफ, यानी उनकी तरफ आ रही है, ठीक है। गेजिंग का मतलब मैंने आपको बता दिया, जो चरना होता है उसको कहते हैं। सॉ यानी देखा उसने, ठीक है। लुक्ड यानी कि एक तरह से देखने को ही कहते हैं, पास्ट टेंस होता है, ठीक है। अरुणा होल्ड, जस्ट अ मिनट, अरुणा टोल्ड रवि अबाउट इट। अब अरुणा ने क्या किया कि उसने रवि को बताया उस काऊ के बारे में कि भाई काऊ जो है उनकी तरफ आ रही है, ओके। एंड बोथ ऑफ देम केयरफुली टुक देयर काइट एंड रन फ्रॉम फार अवे फ्रॉम द काऊ। अब उन दोनों ने क्या किया कि काइट को ऐसे लेते, देखो आप ये देख रहे हो बच्चे की जो पोजीशन है दौड़ते हुए दोनों की, तो उन्होंने क्या किया कि काइट को लिया, क्योंकि उन्होंने स्ट्रिंग पकड़ा हुआ था, स्ट्रिंग बताया था मैंने आपको धागा, कि उन्होंने धागा पकड़ा हुआ था, वो दौड़ रहे थे ताकि वो दूर हो जाएं काऊ से, ठीक है। रवि थैंक्ड अरुणा फॉर सेविंग देम फ्रॉम द काऊ। रवि ने जो अरुणा थी उसको थैंक किया फॉर सेविंग, और उन्हें देम, या देम की बात हो रही है, देम यानी उन दोनों की बात हो रही है, फ्रॉम द, कि उन्होंने अरुणा को थैंकफुल कहा कि तुमने हम दोनों को काऊ से बचाया, ठीक है। अब देखते हैं, हम स्टोरी को थोड़ा सा जानते हैं कि क्या क्या स्टोरी थी। एक और बार हम रिपीट करते हैं। दो भाई बहन थे, रवि एंड अरुणा, बोथ ब्रदर एंड सिस्टर। रवि ऑब्वियस नेम से पता चल रहा है ब्रदर हैं, अरुणा जो है सिस्टर है। वो एक दूसरे के साथ उन्हें खेलना बहुत पसंद था, ठीक है। एक विंडी डे में रवि ने सोचा कि क्यों ना हम काइट उड़ाएं। ही आस्क्ड करुणा, उसने करुणा से पूछा क्या तुम मेरी रील पकड़ोगी, ठीक है। दे वेंट टू द प्ले ग्राउंड, और वैसे हमें प्ले ग्राउंड में ही जाना पड़ता है जहाँ पे खाली मैदान है, वहाँ पे हम इजीली काइट को उड़ा सकते हैं। उन्होंने स्टार्ट किया काइट को उड़ाना, और जो अरुणा थी वो स्पिनिंग व्हील से कभी स्पिन कर रही थी, कभी धागा जो है छोड़ रही थी, इस टाइप से स्ट्रिंग्स को वो कर रही थी, ठीक है, ताकि उसे इनफ टाइम मिले, इनफ स्ट्रिंग मिले, ताकि वो उसे हाई तक ले जा सके। काइट बहुत ऊंचाई तक जा चुकी थी और वो दोनों बहुत इन्जॉय कर रहे थे। अरुणा ने देखा कि वहाँ पे एक जो काऊ है वो गेजिंग कर रही है, यानी कि चर रही है ग्रास में, और उनकी तरफ आ रही है, टूवर्ड्स बताया गया है कि उनकी तरफ आ रही है, किनकी तरफ, अरुणा और रवि की तरफ, ठीक है।
उसके बाद क्या होता है कि उन दोनों ने केयरफुली जो है अपनी काइट को पकड़ा और वो वहाँ से दौड़े दूर हुए काऊ से। ठीक है। रवि थैंक अरुणा, और रवि ने अरुणा को थैंक कहा कि उसने उन दोनों की जान बचाई, ताकि उसने समय पे काऊ को देख लिया, अदरवाइज़ वो जो काऊ है उनको परेशान कर सकती थी या उनको टक्कर मार सकती थी, है ना। तो इस वजह से तो आशा करती हूँ कि आपको ये स्टोरी समझ में आई होगी। इफ़ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी रिगार्डिंग द स्टोरी। ओके, आई विल एक्सप्लेन यू वंस अगेन। ओके, टेक केयर, हैव a nice day, bye bye।